एसेंट है हमारी। और इसमें गाड़ी स्टार्टिंग की दिक्कत है। देखिए मैं स्टार्ट करूँगा, सेल्फ ले रही है लेकिन स्टार्ट नहीं हो रही। ठीक है, तो अभी हम स्कैनर में अपने चेक करता हूँ क्या दिक्कत है। ये ऑटल है मैक्सिस, मैं देखता हूँ क्या दिक्कत है इसमें। ये हुंडई सेलेक्ट किया और ये रीड विन नंबर रीड करे किया, ये ओके, विन नंबर रीड हो रहा है और ये रीड हो गया। यस करेंगे और डायग्नोस्टिक पे क्लिक करेंगे और दूसरा कंट्रोल यूनिट पे जाएंगे, इंजन में सेलेक्ट करेंगे, देखते हैं क्या फॉल्ट आ रहा है। तो ये आ गया P1693 एक्टिव इमोबिलाइज़र ट्रांसपाउंडर की, यानी कि ये चाबी का आ रहा है। लेकिन एक्चुअली किसका है ये मैं अभी ऑल डाटा में देखूंगा जाके, इसका प्रोसीजर क्या है। तो अभी हम सेल्फ लगाते हैं तो नहीं स्टार्ट होती है गाड़ी, और तुम्हारा देखिए आपके सामने ये नहीं स्टार्ट हो रही। तो हम ये कोड सर्च करेंगे जाके ऑल डेटा में। ठीक है, 1 मिनट। तो मैं आ गया हूँ ये अपने लैपटॉप के पास ऑल डेटा में। तो देखता हूँ गाड़ी कौन सी एसेंट है हमारी। 1 मिनट, यहाँ से हम सेलेक्ट करेंगे 2000। 1 मिनट 1 मिनट 1 मिनट 1 मिनट, क्लोज क्लोज, सॉरी, हाँ फिर से ऑल डेटा ओपन करेंगे। तो डायग्नोस्टिक पे क्लिक करेंगे। 2012 मॉडल हमारी गाड़ी है और ये हुंडई है, हुंडई सेलेक्ट करेंगे, एसेंट और 1.4 इंजन है, ओके, पेट्रोल। डायग्नोस्टिक पे हम क्लिक करेंगे, कोड ये हमारा P0 कितना है, P16 करके है, 1693। तो 1693 सेलेक्ट करना है। 1693 कहाँ गया, 1693 ये हमारा 1693 आ गया। इंटर किया, उसके बाद ये पूछ रहा जनरल इंफॉर्मेशन और ये तो ये हमको बता रहा है कि ये मॉनिटर द ट्रांसपाउंडर की स्टेटस, इग्निशन ऑन एंड इंजन ऑफ, मॉनिटरिंग ECU की स्मार्टरा स्टेटस पैरामीटर। ये दिखा रहा है कि डेटा लिस्ट में ये देखें अपना। और इसका वायरिंग किधर से मिलेगा हमको, वेरिएबल कंपोनेंट इंस्ट्रक्शन, जनरल इन्फॉर्मेशन, हाँ ये मिला। तो इसको हम बड़ा कर लेंगे। एक्चुअली एंटीना का दिखा रहा है और आगे देखेंगे हम इनेबल कंडीशन स्ट्रेटजी, डिटेक्शन टाइम, यानी कि इग्निशन का डेटा ट्रांसपाउंडर। ये हमारा डायग्राम है इसका। ये जो है हमारा डायग्राम दिखा रहा है कि इमोबिलाइज़र ECM से कनेक्ट है, क्लस्टर मीटर, जंक्शन बॉक्स, ओके। ये हमारा सॉकेट दिखा रहा है पूरा। ये वाइस्कोप भी दिखा रहा है, ओसिलोस्कोप। तो ओसिलोस्कोप तो हमारे पास है नहीं, लेकिन हम इसी से डायग्नोस करेंगे, इतने से हम डायग्नोस करेंगे। ठीक है, ये हमारा मीटर है। तो ठीक है, गाड़ी फाइनल होती है फिर इंशाल्लाह बात करते हैं। फिर अभी तो हम इसको क्लोज़ करते हैं। हेलो, हाँ तो गाड़ी हमने सॉर्ट आउट कर लिया है। प्रॉब्लम क्या था मालूम हो गया। तो प्रॉब्लम हमारा था चाबी। ठीक है, ये इमोबिलाइज़र चाबी, ये प्रॉब्लम थी, क्योंकि जब हम चाबी ऑन करते हैं तो लाइट नहीं आती है। ठीक है, ये हमने नई चाबी मंगवाई है कंपनी से ऑर्डर करके।
नई चाबी मंगवाई है तो इसको इम्बलाइज़र कर दिया है मैंने, टीचिंग कर दिया है। उसके बाद देखिए जैसे ऑन करते हैं हमारी जो है ये लाइट आने लगती है। यहाँ पे आप देख रहे हैं ना ये लाइट। लेकिन अभी हम आपको पुराने वाले में दिखाते हैं। जैसे ही पुरानी वाली चाबी लगाते हैं ये, वैसे हम जैसे लगाते हैं ये लाइट नहीं आती, देखिएगा ये ध्यान करके, यहाँ पे नहीं आ रही, ठीक है, और स्टार्ट भी नहीं होती है। लेकिन नई चाबी लगाएंगे, जैसे हम नई चाबी लगाएंगे वैसे ही स्टार्ट हो जाएगी, देखिएगा। इमोबिलाइज़र कर दिया है, उसके बाद स्टार्ट हो रही, ठीक है। तो अब देखते हैं कि मीटर क्या फॉल्ट दिखा रहा है। अभी एक फॉल्ट दिखा रहा है इसमें, इसके अंदर में, तो देखते हैं क्या चीज़ है। रीड कोड, तो ये हमारा दिखा रहा है स्टार्टर रिले सर्किट लो, यानी कि वो थोड़ा बैटरी डाउन होगा तो उससे आए, उससे कोई मसला नहीं है। मैं इरेज कर देता हूँ इसको, ठीक है। तो गाड़ी हमारी सॉल्व हो गई है। दिक्कत ये चाबी की थी, चाबी हमने चेंज करवा दिया और गाड़ी सॉल्व हो गई। ओके।